अगर आपको खांसी जुकाम की समस्या है, बस थोड़ा सा अदरक का रस और शहद मिलाकर दिन में 2 बार लें। गले की खराश और खांसी दोनों गायब हो जाएगी। बाल झड़ रहे हैं तो नारियल तेल में कुछ बूंद नींबू का रस मिलाकर सिर पर लगाइए। बाल मजबूत होंगे और डैंड्रफ भी भाग जाएगा। अगर पेट में गैस या दर्द हो तो थोड़ा अजवाइन और काला नमक गुनगुने पानी से ले, तुरंत राहत मिलेगी। और घर में बदबू आती है, नींबू का रस और बेकिंग सोडा पानी में मिलाकर स्प्रे करें। कमरा ताज़ा और खुशबूदार बन जाएगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।